एक जंगल में एक छोटा सा हाथी रहता था। सब उसे कमजोर समझते थे। एक दिन जंगल में आग लग गई। सब जानवर डरकर भागने लगे, लेकिन छोटा हाथी नहीं भागा। वो नदी से पानी लाकर आग पर डालने लगा। शेर हंसकर बोला, इतनी सी कोशिश से क्या होगा? हाथी बोला, मैं आग नहीं, अपनी कोशिश बुझा रहा हूँ। उसकी हिम्मत देखकर सब जानवर लौट आए और मिलकर जंगल बचा लिया। सीख, छोटी कोशिश भी बड़ी जीत बन सकती है।